Hi everyone, welcome back to another morning. I hope you all are doing great. So after doing my yoga, I made this drink. This is actually mixture of lemon and lukewarm water with black salt and ajwain also. So after having this, I started my day. Even though it was started at 6 o'clock, but actual day start with the study. So in the first lot, I'll be revising and learning whatever I have learned in the past few days from Lakshmikant. So I have completed few chapters and that only I'm learning over here. Even though you're preparing for any exam, revision and learning the things which you have covered is actually very important, because without it you won't be able to sail over and succeed in this preparation or any preparation. Kyunki aap chahe kitna bhi padh lo, but jab tak aap revise nahi karoge, to our brain is built up in the manner ki wo kuch din baad us cheez ko bhool jayega. And you won't be able to recall afterward. So आपको fresh start देना पड़ेगा. तो timely revision is very important to retain the things and recall after a long time also. And why I'm telling this to you, because most of us are actually afraid of revision and we don't want to do that and most of the time we skip it. But skip करने से कुछ भी चीज़ बनती नहीं है. Ultimately you will be in the loss. हम ही को जब exam में वापस चीज़ें recall करनी होंगी तो याद नहीं आएंगी and that attempt will be gone. But कुछ चीज़ें ना mandatory होती हैं, वो required होती हैं किसी भी चीज़ को succeed करने के लिए, तो वो चीज़ तो करनी पड़ेगी. Sometimes हमको consequences पता होती हैं but चीज़ों से इतना डर लगता है ना, फिर भी नहीं करते हैं, तो loss तो हमारा ही हो रहा है. तो instead of running away from that thing, you should plan your revision accordingly and complete it timely. So after completing the revision का slot, I made my breakfast, जिसमें मैंने बनाया था साबुदाना का पोहा. I enjoyed it and came back to the studies again. Obviously 5-10 मिनट का rest लेकर के, because बनाते बनाते भी ना थक जाता है इंसान, तो that's what I took the rest and came back to the studies. And अब मैंने अपना lectures देखना start किया, जो भी मैंने आज schedule किए थे उन lectures को मैं अभी complete करूँगी. And किसी भी lectures को complete करने के बाद में मैं उसी दिन उस chapter या फिर उस topic की reading करती हूँ, जो कि मैं नहीं दिखा पाती हूँ because मैं phone से ही read करती हूँ. और अब लेक्चर्स देखते देखते मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग गई थी अचानक से, एंड काफ़ी ज़्यादा टाइम भी हो चुका था, तो मैं बाहर चली गई कुछ लाने के लिए. ओह गॉड, आई एम सो टायर्ड, मुझे भूख लग गई थी एंड मैं चली गई थी दूध और टोस्ट लाने के लिए, फिर बाद में भी कुछ और सामान लिया, बट मैं इतना ज़्यादा थक गई ना, बहुत ज़्यादा धूप थी. लेट मी टेक अ रेस्ट फॉर अ वाइल. और आज इतनी दिनों बाद यहाँ पे इतना ज़्यादा साफ मौसम है कि बादल दिख रहे हैं, वरना हर दिन क्लाउडी क्लाउडी सा ही मौसम रहता था. तो मैंने अपने टोस्ट के लिए दूध चाय बनाई, जो कि ना ही कम्प्लीटली दूध रहती है ना ही चाय. जैसे मैं बचपन में थोड़ी सी चाय में ज़्यादा से दूध मिला करके देते थे, वैसा ही कुछ मैंने बनाया, बिकॉज टोस्ट के लिए ना बहुत ज़्यादा दूध चाहिए होता है, तो क्वान्टिटी मेनटेन करने के लिए मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ. और मुझे बहुत अच्छा लगा इतनी दिनों बाद खा करके. देन इसके बाद में मैंने अपना जो बचा लेक्चर्स था वो भी कम्प्लीट किया. एंड वन थिंग आई वुड want to tell you कि whenever you are feeling like कि आज मुझे कुछ नहीं करना या फिर मन नहीं कर रहा है पढ़ने का, many times this happens with everyone. So at that time the most simplest thing is to just open your lectures, whatever subject you are following at that time, उनके lectures open कर लो and just watch it with quite attention. धीरे धीरे यू विल स्टार्ट फीलिंग लाइक यू हैव टू स्टडी. एंड ऐसे करके आपका एक अनप्रोडक्टिव दिन एक प्रोडक्टिव दिन में कैसे कन्वर्ट हो जाएगा ना, आपको पता भी नहीं चलेगा, एंड यू विल बी इन्जॉइंग. सो वंस माई ऑल द लेक्चर वेर कम्प्लीटेड, नाउ इट वॉज टाइम ऑफ माई डिनर. सो आई केम इन किचन एंड देर इज समथिंग स्पेशल टू कुक टूडे. सो वी मेड दिस पनीर टिक्का मसाला विथ रोटीज एंड आई हैड माई लंच, टुक रेस्ट फॉर अ वाइल, एंड वेन आई फेल दैट आई एम प्रिपेयर्ड नाउ, आई केम बैक ऑन माई table and then I started with writing few answers. Like I have written 2 answers today. After writing the answers, मैंने अपना फ़ोन उठाया और कुछ G20 की मीटिंग्स की वीडियोस देखी, और साथ ही मैं कुछ साइलेंस के इवेंट थे समित से तो उनको भी देखा, एंड दैट ओनली आई एम वॉचिंग ओवर हियर फ्रॉम अमित सेन गुप्ता सर्स चैनल. एंड विद दिस आई हैव स्टार्टेड माई करंट अफेयर पोर्शन ऑल्सो. तो उसमें मैंने सबसे पहले एडिटोरियल्स देखा, एडिटोरियल्स को ख़त्म करने के बाद देन मैंने अभी स्टार्ट किया डेली न्यूज़ एनालिसिस देखना ओनली IAS का ही. एंड साथ ही साथ में टू कीप माई सेल्फ हेल्दी आई वॉज ड्रिंकिंग कोकोनट वाटर.
ख़त्म करने के बाद में शाम को मैं बाहर गई, स्मार्ट में गई। वहाँ से मुझे कुछ नोटबुक्स कलेक्ट करनी थी। यहाँ पे एक्चुअली डिस्काउंट में मिल जाता है, 25-35% का डिस्काउंट रहता है, तो मैं यहीं से नोटबुक लेके जाती हूँ। उसके बाद में फिर मैंने जो भी थोड़े बहुत ग्रोसरी स्टफ्स थे वो लिए, साथ में बादाम लिया एंड ऑल दिस थिंग्स, जो भी मुझे चाहिए था वो सब चेक किया कि इज़ देयर समथिंग एल्स विच आई रिक्वायर्ड। वो सब लेने के बाद में देन आई केम आउट। आई हैव टू गेट एक्चुअली सम प्रिंट आउट्स ऑफ माई सिलेबस एंड अदर पेजेस ऑल्सो, सो आई कम्प्लीटेड दैट एज वेल। एंड इसके बाद में मैं घर आ गई, और घर आने के बाद में अब मैंने स्टार्ट किया अपना रीडिंग का स्लॉट, जिसमें मैं अभी लक्ष्मीकांत की रीडिंग कर रही हूँ कुछ दिनों से। जो भी सिलेबस के टॉपिक्स हैं उनको मैं पॉइंट वाइज कवर करते जा रही हूँ, तो दैट ओनली आई एम रीडिंग ओवर हियर, लेट मी कम्प्लीट दैट। Everybody in the world blind. Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in this world, just hunger, thirst. कुछ टॉपिक को कंप्लीट करने के बाद मेरे डिनर के लिए थोड़ा लेट हो रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ना पहले डिनर कर लेते हैं, देन इसके बाद में जो भी बचा पोर्शन है उसको कंप्लीट करेंगे। तो शाम को ही मैं अपना मोमोज बनाने का जो भी सामान था वो लेकर के आ गई थी, एंड अभी 2-3 महीनों बाद मैं मोमोज खा रही हूँ। एंड मोस्टली मैं अपने घर पर बना करके खाती हूँ, मोस्टली क्या मैंने बाहर के मोमोज खाए ही नहीं, टेस्ट ही नहीं किए हैं, और मुझे यही वाले अच्छे लगते हैं जो घर पर मैं बनाती हूँ। तो मेरे मोमोज रेडी हो गए थे एंड इन्हें खा करके मैंने बहुत बहुत ज़्यादा इन्जॉय किया आज लिटरली, एंड इवन थोड़ा ज़्यादा ही खा लिया था। तो थोड़ा रेस्ट करने के बाद जब मैं थोड़ा सा लाइट फील कर रही थी, उसके बाद मैं आ करके वापस से अपनी जो भी रीडिंग थी उसको कंप्लीट किया, एंड ये कंप्लीट करते ही मेरा स्टडी डे यहीं पे एंड होता है। सो दिस वाज इट फॉर टुडे, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय, टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, सी यू सून माय अपकमिंग व्लॉग्स, टिल देन कीप स्माइलिंग एंड कीप शाइनिंग।